जब भी दोस्तों आप लोग बाइक का इंजन खोलते हैं या खुलवाते हैं तो दोस्तों यहाँ पे ये ध्यान देना चाहिए कि हम लोग का जो क्रैंक का जो ढक प्ले हम लोग का चेकिंग करना होगा। तो दोस्तों देखिए जो साइड प्ले है इसको हिलाएंगे तो जो साइड प्ले में हल्का रहेगा दोस्तों, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। और दोस्तों यहाँ पे जो हम लोग का खारा भी चेक करना है तो एक हाथ से धक्का दूसरा हाथ से मारेंगे तो जिसमें हल्का टनटनाहट के द्वारा आवाज़ आएगा तो आपको फुल इंजन खोलना पड़ेगा। और अगर जो नहीं आएगा इसमें से कोई दिक्कत नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे ये आराम से चलेगा। तो मेरा वीडियो को दोस्तों लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर